एक लड़की हड़बड़ी में आती है और अपने बटुआ को उस कचरे के डिब्बे में डाल देती है। कचरे के डिब्बे के पास एक आदमी कचरा साफ कर रहा है। उस आदमी का नजर उस बटुआ के ऊपर पड़ता है। तभी उस बटुआ को वो आदमी ले आता है और उसे खोल कर देखता है। बटुआ एक लड़की की होती है और वो लड़की को वो आदमी पहचान लेता है और एक जगह पर बैठ जाता है। उसी समय एक आदमी आता है और उनका झगड़ा करना शुरू कर देता है। कचरा साफ करने वाला आदमी को बहुत ज्यादा पीटने लगता है। उसी समय उस लड़की को अपने बटुआ का याद आ जाता है। कचरे के डिब्बे के पास जाती है। कचरे इकट्ठा करने वाला आदमी उस लड़की को पहचान लेता है और उस लड़की का बटुआ को वापस कर देता है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।